अस्सलामु अलैकुम। आप सब तशरीफ रखें। بسم الله الرحمن الرحيم قابل احترام بزرگوں دوستوں بھائیوں ماؤں بہنوں بیٹیوں اور تمام حاضرین مجلس، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اللہ تعالی آپ کو یہاں وہاں دنیاؤں میں، جنت میں، اللہ تعالی کی حضوری میں قائم اور خوشگوار زندگی عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ آپ سب حضرات، قلندر بابا اولیاء مرشد کریم کی مجلس میں آپ تشریف لائے۔ موسم کی ناہمواری کے باوجود آپ نے دلی جذبے کو برقرار رکھا اور دامِ درہ میں سخوں نے پیدل چل کر، گاڑیوں میں آ کر، جہازوں میں تشریف لا کر حضور قلندر بابا اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کی مجلس میں آپ نے بہترین عقیدت، محبت اور عرفت کے ساتھ آپ نے قدم رکھا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے تمام متعلقین کو، تمام دوستوں کو، تمام بچوں کو، تمام ماؤں اور بہنوں کو، تمام بیٹیوں کو خوش رکھے اور آپ کو اہدن الصراط المستقیم کے پلیٹ فارم پر قائم رکھے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ اس موسم میں آپ نے تکلیف برداشت کی، اس کے لیے میں فقیر آج کہ اللہ تعالیٰ آپ کو عرفان نفس نے الہی عطا فرمائے اور ہم سب کو ابدال حق، ممثل کائنات، صدر الصدور حضرت محمد عظیم برخیا قلندر بابا اولیاء کی تعلیمات سے آراستہ کرے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو آخری نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے دوست، اللہ کی تعلیمات کے امین، اللہ تعالیٰ سے قرب کی فضیلت پانے والے عظیم آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیں شفاعت نصیب ہو اور ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو خلوص دل اور حضور قلب سے یاد کریں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات وہ ہیں جو اللہ تعالیٰ نے حضرت جبریل علیہ السلام کے ذریعے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیش کی۔
अल्लाह ताला मुझे आपको और तमाम मुसलमानों को और आलम दुनिया व आखरत को सुकून और आफियत अता फरमाए और हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربي ورب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين محترم استاذ الكرام نهاية مكرم المحترم بزرگان عظام میرے دوستوں میرے رفیقوں میرے بھائیوں میرے بزرگوں میرے بچوں میری بہنوں میری بیٹیوں میرے برخوردار ہونہار بچوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں ایک کمزور ناتواں بظاہر آدمی آپ کو نظر آتا ہوں لیکن مرشد کریم میرے آقا میرے مولا میری جان میرے دل کا نور آخری وقت میں جب وہ اس دنیا سے دوسرے عالم میں تشریف لے جا رہے تھے تو میں اپنے مرشد اپنے آقا کے خدمت میں حاضر تھا تو مجھے میرے مرشد نے نصیحتیں فرمائی ان نصیحتوں کے کو جو میری ذات سے متعلق تھیں اس میں سے ایک نصیحت میں آپ کے گوشت گزار کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں. ابدال حق موصل کائنات میرے مرشد میرے آقا میرے دوست میری جان نے فرمایا خواجہ صاحب اب آپ نہ سید ہیں نہ پٹھان ہیں نہ شیخ ہیں نہ انصاری ہیں نہ قریشی ہیں اس وقت کے بعد آپ کی ذات برادری حیثیت سب جمار کی ہے اور چمار پر آسمان سے بیگار اترتی ہے. آپ سمجھ گئے میں کیا کہہ رہا ہوں. میں نے چشم پرنم سے عرض کیا بے شک آپ نے جو کچھ ارشاد فرمایا آئندہ میری ذات چمار سڑکوں پر جھاڑو دینے والا اور بلا مذہب و ملت اللہ کی مخلوق کی خدمت کرنے والا ایک عاجز بندہ بن کر اس دنیا میں انشاءاللہ رہوں گا. اللہ تعالیٰ آپ سب حضرات کو عمر عطا فرمائے صحت عطا فرمائے رزق حلال عطا فرمائے عزت عطا فرمائے بردباری عطا فرمائے محبت عطا فرمائے اور اس کی لذت سے آگاہ فرمائے. عشق اگر ایک آگ نہیں ہے
तो इश्क एक ऐसा मुझे देखने के लिए और अपने आप को मेरी आंखों का नूर बनाने के लिए तशरीफ लाए हैं। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आपको खुश रखें, अल्लाह ताला आपकी औलाद को दुनिया के साथ साथ दीन की लज़्ज़त से भी आशना फरमाए। ये दुनिया क्या है? पहली बात ये है ये दुनिया मट्टी है। मट्टी का मकाम आप सबको पता है। हवा में उड़ती है तब अपना राज कायम कर देती है। दुनिया की मोहब्बत आदमी को अपनी अपनी असली मंजिल से दूर कर देती है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इस बात को फरमाया कि दुनिया आखिरत की मंजिल का एक कांटों भरा रास्ता है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हमारी मोहतरम अम्मा हव्वा जब जन्नत में थे तो अल्लाह ताला ने उनसे फरमाया कि सूरत में अपनी उम्मत के लिए प्रोग्राम छोड़ा है। हमारी बदनसीबी है, अल्लाह ताला इसको अच्छे नसीब में मुंतकिल कर दे कि हमें कुरान करीम तो पढ़ाया गया लेकिन कुरान करीम को समझने वाली किताब नहीं समझाया गया। कौन नहीं जानता? अगर मैं अंग्रेजी नहीं जानता तो उससे कोई फायदा नहीं उठा सकता। अगर कोई पंजाबी जुबान या फारसी जुबान या अरबी जुबान नहीं जानता तो क्या वो अरबी माशरे को कबूल कर सकता? नहीं कर सकता। जो इल्म भी हम दुनियावी नुक्ते नज़र से हासिल करते हैं, जो कुछ भी हम आजकल पढ़ते हैं, पढ़ने से मुराद हरगिज़ ये नहीं है कि आदमी जाहिल रहे। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर तुम्हें चीन में इल्म मिले तो वहाँ जाओ, वहाँ से इल्म सीखो। हम लोग चीन जाते हैं और नए नए मुल्कों में जाते हैं, डिग्रियाँ लेते हैं, पढ़ते हैं, इसलिए कि हमें आप बताएं क्या चीज़ हासिल करने के लिए जाते हैं, क्यों पढ़ते हैं, बताओ। रोटी कपड़ों का वसीला बनाने के लिए जाते हैं, पढ़ते हैं। आज मुसलमान की जबूहारी का ये हाल है कि हर जगह मुफलिस, कलाश, बेइज्जत मौजूद है। इसको मार दे, कोई आदमी बुरा कहे, अच्छा कहे, अपना गुलाम बना ले, लेकिन इसको अगर चाहिए तो एक ही बात है कि दौलत चाहिए, आसाइश आराम चाहिए। कभी हमने ये नहीं सोचा कि हम जब इस दुनिया में नहीं थे तो वहाँ भी खाना खाते थे, वहाँ भी पानी पीते थे, वहाँ भी जन्नत के मर वो फल खाते थे। जब यहाँ है तो हम न
करवट बदल सकते थे न बैठ सकते थे। क्या हमने 9 महीने अल्लाह का दिया हुआ रिस्क नहीं खाया? मैं अपने माओ बहनों और अपने भाइयों से पूछता हूं, जब हम इस दुनिया में दाखिल हुए हम बैठ नहीं सकते थे, करवट नहीं ले सकते थे, बात नहीं कर सकते थे, जब हम रोते थे छोटे बच्चे तो हम ये नहीं बता देते हमारे कान में दर्द हो रहा है, लेकिन अम्मा को पता चल जाता था और उसकी राहत वो आराम का सामान बन जाती थी माँ। उसके बाद मुजाहरा हुआ, आदमी आदमी बन के सामने आया तो 16-17 साल तक अल्लाह ताला ने माँ बाप को सीला बढ़ाया। ये मैं इसलिए अर्ज कर रहा हूं कि आज की दुनिया में, आज की दुनिया में माँ को अल्लाह ताला ने राहत व आराम का जरिया बनाया, माँ को अल्लाह ताला ने बच्चों के लिए दस्तरखान बनाया। जब दुनिया में नमूदार हुए फिर माँ को ऐसा ऐसी ग़िज़ा का इहतमाम बनाया कि हमने 2.25 साल तक माँ के वसीले के बगैर इस जिंदगी गुजारी और अल्लाह ताला ने खुद फरमाया कि मैं 70 माओ से ज्यादा अपनी मखलूक से मोहब्बत करता हूँ। 70 माओ यहाँ माँ बाप बैठे हुए हैं, जरा अंदाजा लगाएं, सबकी माँ है, सबकी माँ का इशार है हम सब लोग। आप बताएं 70 माएं, 70 माओ का मखलूक के लिए इंतजाम हो, इंसराम करना हो, क्या ये बात समझ में नहीं आती कि अल्लाह ताला ये बात इसलिए फरमा रहे हैं कि हमने उस वक्त भी गिजा खाई जब हम करोड़ भी नहीं बदल सकते थे, हमारी नशोनुमा उस वक्त भी हुई जब हम पैरों चलने के काबिल हुए, बार बार गिरते थे, उठते थे, फिर चलते थे, फिर गिरते थे, फिर चलते थे, वो भी आखिर इस वर्जिश से, एक्सरसाइज से जो बच्चे को किसी ने नहीं सिखाई, हम चलने फिरने वाले एक मुतहर्रिक आदमी बन गए। जहन माँ के पेट में 9 महीने तक मौजूद था, पैदाइश के बाद 3.5 महीने तक बच्चा सुन नहीं सकता था और 3 महीने के बाद भी माँ तालीख बनी, उस्ताद बनी, बच्चे को उसने सिखाया, पढ़ाया, लिखाया, उसको बड़ा किया, उसकी शादी की और सिलसिला, फिर एक बच्ची ने माँ का रूप इख्तियार कर लिया और एक मर्द ने बाप का रूप इख्तियार कर लिया और उन दोनों ने वही किरदार अदा किया जो अल्लाह ताला ने उनके दिलों में डाला। अल्लाह ताला 70 माओ से ज्यादा मोहब्बत करता है, अल्लाह ताला ने एक माँ के दिल में मोहब्बत डाली तो अगर अल्लाह ताला 9 माह तक माँ के पेट से मखलूक को खाना न देता
तो क्या मेरा आपका बादशाह का गरीब का फकीर का साहिल का मिस्कीन का यतीम का वजूद जाहिर हो सकता ना? फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं मैं 70 माओं से ज्यादा मोहब्बत करता हूं। एक माँ की मोहब्बत का नक्शा आपके सामने आपके तजर्बे में। मेरा तजर्बा है, आपको सबका तजर्बा। माँ अगर बच्चे से दूर हो और बच्चे को भूख लगे दूध पीना हो तो मेरा मुशाहिदा भी है और सब आप सबका मुशाहिदा है कि माँ का माँ के कपड़े दूध से भीग जाते हैं। ये कौन सा जज्बा है? और माँ के जहन में एक ही बात आती है, बच्चा भूखे रो रहा हो, वो दौड़ती है बच्चे को ग़िज़ा फराहम करती है। ये बात है मर्दों की, आदमियों की। अब आप जरा जानवरों पर रोशनी डाल लीजिए। बच्चा आदमी का भी होता है, बच्चा कबूतर का भी होता है, बच्चा गाय बैल भैंस शेर का भी होता है। माँ के जो जज्बात हैं, माँ की अपने बच्चे से जो मुनासिबत है, जो माँ का हिस्सा है बच्चे के अंदर, उसका तकाजा है कि बच्चे की हर तरह कुर्बानी दे। अगर माँ की कुर्बानी ना हो और बाप की सरपरस्ती ना हो तो क्या ये सारी मखलूक हमें नजर आ सकती है? अल्लाह ताला के कानून के तहत अल्लाह रहीम है, अल्लाह करीम है, अल्लाह ताला मखलूक की दस्तगीरी फरमाता है भूख मिटाने के लिए। शुमारियात से ज्यादा जमीन के लिए हुक्म है कि मेरी मखलूक के लिए ग़िज़ा फराहम करे, और मखलूक ग़िज़ा फराहम करती है। पानी के लिए हुक्म है कि मखलूक की रिज़्क़ के लिए, मखलूक की उम्र बढ़ाने के लिए मखलूक को अपने पैरों पर खड़ा होकर अपनी जिंदगी गुजारने की सलाहियत अदा फरमाए। पानी, समंदर में पानी, दरिया में पानी, नहरों में पानी, जमीन के अंदर पानी, नलकों में पानी, बारिश में पानी, ये मुख्तर सी मैंने आपसे बात अर्ज की है। अब ये बताएं कि हमारा वजूद, हमारा चलना फिरना, हमारा माँ बाप बनना और हमारे दोस्त बनना, बिरादरियां बनना, परिंदे बनना, अगर इस सब के वसाइल मौजूद ना हो तो क्या मखलूकात में से कोई मखलूक जमीन पर नजर आएगी? जोर से बताएं, आएगी? अल्लाह ताला फरमाते हैं कुंत कंजन मख्फियन फअहबबतु अन उरिफ फखलक्तुल खलाइक। मैं छुपा हुआ खजाना था, मैंने चाहा मैं पहचाना जाऊं। हदीस कुदसी है, मैंने चाहा मैं पहचाना जाऊं। कुंतु कंजन, मैं खजाना था, मख्फियन छुपा हुआ,
نہایت محبت سے میں نے مخلوق کو پیدا کیا تاکہ میں پہچانا جاؤں. ان عرف میں نے مخلوق در مخلوق پیدا کی تاکہ انسان کو جو فضیلت عطا کرنی ہے اس فضیلت کی بنیاد پر انسان اشرف المخلوقات کے مقام پر قائم ہو جائے. اگر کھانا پینا مزدوری کرنا بہت اچھے گھر بنانا اچھے گھر تو جو اگر آپ پرندوں کی دنیا دیکھیں تو پرندے اپنے بچوں کے لیے جو گھر بناتے ہیں اس میں جھولے بناتے ہیں, اس میں رات کے اندھیروں کو دور کرنے کے لیے جگنو پکڑ کے گھونسلے میں چھوڑ دیتے تاکہ بچوں کو اندھیرا نہ لگے ڈر نہ لگے. بچوں کے لیے جھولے بناتے ہیں. تو بھائی بتاؤ, بچوں کو ہم جب پرورش میں ان کو وسائل عطا کرتے ہیں تو چڑیا بھی وسائل عطا کرتی ہے. کس طرح؟ کہ وہ کھانا کھاتی ہے, اپنے یہاں جمع کرتی ہے, ایک ایک دانہ اس کے منہ میں ڈال کر بولتی. وہ کھانا آسان ہے, یہ دودھ پلانا آسان ہے. ہر پرندہ تقریباً بچے جب بڑے ہو جاتے ہیں وہ گھر بچوں کے لیے چھوڑ دیتا ہے اور اپنے لیے نیا گھر بناتا ہے نئے آنے والے بچوں کے لیے. کیا انسان کی اتنی استطاعت ہے کہ اپنے سب بچوں کے الگ الگ گھر بنائے؟ تو اس سلسلے میں اگر سوچا جائے گھر بنانے کے سلسلے میں تو آدمی کو فضیلت ہے, یہ انسان کو فضیلت ہے. ہر مخلوق خصوصاً چھوٹی چڑیاں فجر کی نماز کے سے ذرا پہلے, آپ لوگ ان کی تسبیح نہیں سنتے, چوں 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 چوں, اور جیسے ہی سورج نکلتا ہے سب خاموش ہو جاتے ہیں. قانون یہ ہے روحانیت کا کہ ہر مخلوق اللہ کی عبادت کرتی ہے. جتنی بھی مخلوق ہے وہ اس میں یہ حیوانات جس کو ہم کہتے ہیں آدھی رات سوتے ہیں آدھی رات اللہ کی عبادت میں مراقبہ کرتے ہیں. اب آپ بتائیں تو خوشنودی کے اعتبار سے اللہ کے مخلوق پرندے جو پائے درندے ہم سے ہاں ناگ میں جواب دے. زمین اگر سمندر بن جائے اور کہیں خشکی نہ ہو تو کیا ہم سب مچھلیاں بن جائیں گے؟ تو یہ میں نے تھوڑی سی تمہید بیان کی ہے آپ کو. اب میں اصل موضوع کی طرف آ رہا ہوں. آپ سب حضرات میرے نہایت مہربان بزرگ ہیں, دوست ہیں, بھائی ہیں, بہنیں, بیٹیاں ہیں, بیٹے ہیں. میں آپ کا خادم ہوں, آپ سے ایسی باتیں کرنا چاہتا ہوں جو جب ہم بڑے تھے تو میں بڑا تھا, آپ بھی سب بڑے تھے, کسی نے ایسی باتیں نہیں بتائی, کسی نے ایسی تربیت نہیں بتائی. ہمیں ایسے حالات درپیش ہوئے کہ ہمارا ذہن, ہمارا معاشرہ, ہماری معیشت
सब क्या दुनिया के पीछे नहीं दौड़ कर रही है? क्यों भाई? भाई हाँ ना में बोलो ताकि मुझे भी तो पता चले कि मैं कुछ जो कुछ कह रहा हूं आप समझ रहे हो। अच्छा जी, इसके इसके मतलब है जो मैंने कहा आप समझ रहे हैं लेकिन बोल नहीं सकते। आप मुझे बताएं मैंने जो कुछ कहा आपने समझा? हाथ उठाओ किस किसने समझा। माजरत, माशाल्लाह। अब मैं इस मौजू से जरा हट कर बात करूंगा। ये सब मैंने इसलिए अर्ज किया कि मैं जो बयान करने वाला हूं उसकी जमीन मेरे लिए हमवार हो जाए। अल्लाह से दुआ है कि मैं फकीर आजीज बंदा जो कुछ अर्ज करूं अल्लाह ताला आपको इतना जहन अता फरमाए कि आपको समझ सके और मेरी बातों को खुद अपने तक महदूद ना करें, अपने खानदानों में, अपने दोस्तों में अंग्रेजी जुबान में, उर्दू जुबान में, जिस जुबान में हो लोगों को मुंतकिल करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह बकरा कुरान की पहली सूरत है, सबको पता। मैं उसकी आयतें तिलावत करता हूं जो मेरे आप हाजरीन जलसा के लिए, सारी दुनिया के लिए, हर मजहब के लिए अगर सुनकर अमल किया गया तो हम क्या हैं? हम कैदी हैं, हम मुजरिम हैं, हम जन्नत से निकाले हुए हैं, धुतकारे हुए हैं, फकुला मिनहा रगदन हैसु शीतुमा वड़ा तकरबा हाज ही शजरदा फतकूना मिन ज़ालिमीन। मेरे बंदो यानी आदम हव्वा जन्नत में रहो, जहां से दिल चाहे खाओ पियो, यहां शहद की नहरें हैं, यहां दूध की नहरें हैं, यहाँ पानी की नहरें हैं, और यहाँ हर वो शय है जो आपने दुनिया में देखी है उसके अलावा और ऐसी शय के एक मखलूक ने अपनी नादानी की वजह से, अपनी दुनियावी लालच की वजह से, लालच से मुराद ये ना नहीं आप काम ना करें, इन्नल्लाहा यरज़ुकु मन यशाउ बग़ैर हिसाब। आप अल्लाह ताला ने आपको ऐसे वक्त रोजी अता की जब आप एक कोठरी में 9 महीने बंद रहे और उस ग़िज़ा की बुनियाद पर एक डाई बनाई गई, उस डाई में मेरी शक्ल बनी, मेरी सूरत बनी, मेरी टांगे बनी, मेरे दिल फेफड़े गुर्दे बने। क्या कभी हमने सोचा कि जिस मशीन को अल्लाह ताला ने हमारे अंदर फिट किया है, दिल फेफड़े गुर्दे तिल्ली हर शय अलग अलग है, हर शय की अलग अलग ड्यूटी है, पित्ता गुर्दा मसाना, ये आपके अंदर आदमी एक मशीन है। उस मशीन को बनाकर अल्लाह ताला ने पर्दा डाल दिया, लेकिन उस पर्दे का मतलब ये नहीं है कि आपको नुकसान नहीं पहुंचाती, ये फायदा नहीं पहुंचाती।
उसके उसूल वजह किए, नृत्य के उसूल अलग वजह किए और अंदर की मशीनरी के लिए अलग अलग वजह किए। ये अशिया आदमी के लिए तो हैं, अल्लाह की हर मखलूक के लिए मौजूद है। छोटी सी चूटी के अंदर भी दिल है, फेफड़े हैं, गुर्दे हैं, सब है। मुर्गी के अंदर भी है, बकरी के अंदर भी है, गाय के अंदर भी है, शेर के अंदर भी है, जमीन के अंदर भी है। क्या जमीन के बच्चे नहीं होते? क्या परिंदों के बच्चे नहीं होते? जितनी मखलूक है वो मखलूक कब है? जब मखलूक के अंदर इजाफा हो, एक से दो हो, अम्मा बाबा बन गए, फिर इन दो से जो सिलसिला चला, हाबिल काबिल का किस्सा भी आपके सामने, यानी इताअत, फरमा बरदारी और बगावत। एक भाई ने बगावत की, एक भाई ने कुर्बानी दी, दोनों भाइयों ने कुर्बानी दी। एक भाई की कुर्बानी को कबूल नहीं किया अल्लाह ने, इसलिए वो कुर्बानी नाकिस थी। दूसरे भाई की कुर्बानी, ये भी बात आप सबको पता है ना, दो भाई थे आपस में, ने एक भाई को दूसरे भाई को कत्ल कर दिया। अब ये जो इंसानियत का जो रुख है, उस रुख का मुजाहरा कहाँ हुआ, सवाल है। दो भाइयों में से एक भाई ने जब दूसरे को शादी के सिलसिले में एक बेअदबी की, उस जमाने में हज़रत अम्मा हव्वा के दो बच्चे पैदा होते थे, एक लड़का होता था, एक लड़की होती थी। ये आसमानी किताबों में सामने, जिस माँ के जब दो बच्चे होते थे तो एक बहन को दूसरे भाई से शादी करती थी और दूसरे भाई की बहन को दूसरे भाई से शादी करती थी। उन दोनों का नाम था हाबील काबील। एक भाई ने बगावत की कि जो मेरे साथ जो बहन पैदा हुई है, जो बच्ची पैदा हुई है, वो मेरा हक है और इस पे मामला इतना ज्यादा हुआ कि भाई ने भाई को कत्ल कर दिया। जिस भाई को कत्ल किया वो बगावत की, वो अगर 10 लाख साल दुनिया को हो गए हैं, एक भाई कैद में पड़ा हुआ है, एक भाई खुशहाल है, अल्लाह का दोस्त है, क्यों क्यों? एक भाई ने अल्लाह के बनाए हुए कानून से बगावत की। ये वाकया सबको याद है, सबको पता है। तो इस बगावत की बुनियाद पर जन्नत ने उन्हें रद्द कर दिया, जन्नत ने रद्द कर दिया। एक इसमें अजीब तफसीर बयान होती है कि जब एक भाई का इंतकाल हुआ तो उस वक्त तक इंतकाल नहीं हुआ था किसी का। भाई को परेशानी लायक हुई, इस भाई की लाश का क्या करूं? तो एक कौवा है, उसने पंजों से जमीन को खोदा, उस जमीन में एक कपड़ा डाला और कपड़ा डालकर उस गड्ढे को भर दिया। तो वो भाई जिसने कत्ल किया था, उसने कहा, ओहो, मेरे से ज्यादा समझदार तो कौवा है। उसने इस चीज को देख के, गड्ढे को देख के, उसने गड्ढा खोदा, जिसने उसे कौवे ने जिसे पर्दा डाला, भाई को कब्र के अंदर उतारा,
और कमर बराबर कर दिए। आप इससे क्या समझे? ये कुरान है, आप इससे क्या समझे? एक कहने को तो मैं बहुत कुछ कहना चाहता हूं, लेकिन आप क्या समझे? आदमी दानिशमंद हुआ, बकरा दानिशमंद हुआ? आदमी ने तामील की या कौवे ने तामील की दफन में? अरे भाई तो थोड़ा सा बोलो तो सही, मुझे पता तो चले जो मैं कह रहा हूं आप समझ रहे हैं, ठीक है? तो इसका मतलब ये कि हमारी अकल ये बेअकली नादानी हमने किससे सीखी? किसने सीखी? बस अब आप देखने कव्वे की अकल। और अब देखिए, अब अकल के बारे में अल्लाह ताला फरमाते हैं हमने आदम को कीचड़ से बनाया, आदम को सड़ान से बनाया, आदम को सड़ी हुई मिट्टी से बनाया, ठीक है? और ऐसी तमाम चीजें इसके लिए बनाई जिसमें सड़ांध है, जिसमें बदबू है, जिसमें करवाट है, जिसकी शक्ल से भी आदमी का दिमाग खराब होता, यानी कीचड़। तो ये किस्सा किस बात का हुआ? इस बात का हुआ, वो भाई जिसने बगावत की थी हम उसको फॉलो करें, लेकिन अल्लाह ताला कहते हैं कीचड़ से बनी हुई मखलूक तमाम मखलूक है, उसमें चींटी भी है, कौवा भी है, उसमें शेर भी है, उसमें हवा भी है, हवा भी जिंदा है, हवा की भी शक्ल होती है। जिन लोगों को अल्लाह ताला नजर अदा फरमाते हैं वो सब चीजों को अल्लाह की मर्जी से देख लेते हो गया। अब उसके बाद आदम और हव्वा की औलाद में क्या फसाद बरपा हुआ, आप मुझे बताएं, जोर से बताएं। दो भाइयों में क्या फसाद बरपा हुआ? भाई आप बुजुर्ग बैठे हैं, आप बता दें भाई, दो भाइयों में एक भाई जो है नाफरमान हो गया ना, और एक भाई जिसने अल्लाह का कहा माना हो एक मुआजिज हो गया। मैं क्या समझूं, आप समझे नहीं, मुझे बता दें। ये बातें चूंकि ज्यादातर सुनी नहीं जाती, हमने भी नहीं सुनी कभी, इसलिए इस पे जरा जोर पड़ेगा समझने के लिए। एक भाई मौजूद हो गया, अल्लाह का मकबूल बंदा हो गया, और एक भाई दोजख का ईंधन बन गया। तो कौन सा भाई अच्छा हुआ? जो कौन सा भाई अच्छा हुआ? जो मजदूर हुआ, जिसने अल्लाह के हुक्म की तामील की। जी जी, जिसने कहा साहब कुछ भी करो, जो शहीद हुआ कुछ भी करो, मैंने तो अल्लाह का कहा मानना है बस। अब एक भाई जिसको कव्वे ने दफन किया वो कहाँ किया? दोजख में। और एक भाई जिसको एजाज से दफन किया गया हजूर जन्नत में, वो कहाँ गया? वो जन्नत में गया। अब ये मैंने एक तमीज बयान की है। अब मैं सूरह बकरा की पहली आयत का
रुकू पढ़ता हूँ, और जो कुछ मेरे मुर्शिद ने मुझे पढ़ाया है, सिखाया है, लिखाया है, उसको मैं बयान करता हूँ। أعوذ بالله من الشيطان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم للمتقين متقين لوگوں کو ہدایت عطا جو پاؤ کا وجود باقی رہے گا ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب کیا جانور جو کھانا کھاتے وہ حساب کرتے ہیں ایک پاؤ کی گوبھی کھائی جی ہم جو کھانا کھاتے ہیں اس میں ہم کون سی محنت کرتے ہیں ہمیں تو پتہ بھی نہیں ہوتا باہر نکلتے ہیں آم کا درخت دیکھتے ہیں तो आम जो हम खाते हैं वो आम के दरख्त के क्या हुए, बच्चे हुए। माओ को भी बच्चे हो जाते हैं पांच, ठीक है। हर आम एक मुकम्मल मर्द है और माँ आम माँ है। नर्म मर्द में आम नहीं आता, आम में आम लगते हैं। हर आम में अंदर गुठली होती है, गुठली होती है, देखिए गुठली के दो परत होते हैं, यूं तो आम नर भी होता है, आम मादा भी होता है। दो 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 का क्या माने, उसकी पहचान भी है। अभी आम आने वाले हैं, आप देखिएगा जब आम के दो परत ये होते हैं, बीच में खला होता है। आम की एक परत में इस जगह एक सब्ज किस्म का निशान होता है और मादा के निशान नहीं होता। ये मैं ये इसलिए आपसे अर्ज कर रहा हूं, आप इसको जो मैंने कहा उसको सुने नहीं, तजर्बा भी करें। आम खोले, गुड़ली छीले, उसको दोनों को परत को अलग करें, उनके दोनों के सिरे देखे, आपको मानिशान नजर आए। वो नर और मादा की पहचान है। आदमी भी यही होता, आदमी में जो स्पर्म होता है वो अलग होता है, माँ का स्पर्म अलग होता है। तो क्या हम दरख्त की तरह पैदा नहीं हुए? आम की भी जड़ें होती हैं, उसकी पसलियां भी होती हैं। जमीन के खोल के देखे, आम यहाँ लगा हुआ है और उसके आजा वहां तक फैले हुए। अपने आम की जड़ें तो देखी होंगी, दरख की जड़ें देखी होंगी, तो सीधा सुतून एक आम जो है वो कैसे खड़ा है, वो कैसे खड़ा है? एक टांग पे खड़ा है ना, लेकिन उसके नीचे टांग के पैर इतने ज्यादा हैं कि उसने जमीन के अंदर अपने, तो उनका तकदीर ये है कि आप दो यूनिट से खड़े हो सकते हैं, एक यूनिट से खड़े नहीं हो सकते। एक यूनिट अल्लाह की जात है, एक यूनिट अल्लाह की जात है। मखलूक हमेशा दो यूनिट होता है, मेल होता है, फीमेल होता है, दो टांगे होती हैं, दो हाथ होते हैं। अल्लाह के क्या दो हाथ होते हैं? अल्लाह के तो पता नहीं कितने लाखों हाथ होंगे, ठीक है। तो एक टांग पे खड़ा होना क्या मतलब हुआ, क्या मतलब हुआ? अरे इसका क्या मतलब हुआ है, गिर जाएगा बंदी,
चल नहीं सकता। दो हाथ हैं, दो हाथ हैं, ठीक है, एक हाथ खुदा ना खास्ता ना हो ये बांध दें, एक हाथ, एक हाथ कितना काम कर लेगा, दो हाथ वालों के मुकाबले में तो काम नहीं कर सकेगा। सिर्फ तो हर हर अमल पे जो खत पेश आएगी, आएगी नहीं आएगी। आशी जी आंखें दो क्यों है, एक आंख क्या काफी नहीं थी, यहां लगा देते दमिया। दो हाथ हैं, मुंह के दो हिस्से हैं, हलक के दो हिस्से हैं, यहाँ एक कौवा लटका हुआ है, पैर दो हैं, आदमी का सरापा दो है, एक पेट का सरापा है, इसका क्या कहते हैं इसको, कमर का लगो, क्या एक है या अलग अलग है? दोनों जुड़े। बच्चा जो पैदा होता है वो एक होता है या दो होते हैं? जब बच्चा पैदा होता है तो उनका जो जिस्म वो दो है या एक है? एक ये है सरापा, एक पीठ का सरापा। पीठ के ऊपर अंदर में आपको सारी मशीनरी लगी हुई नजर आएगी, और बाहर के सरापे में जो मशीन नजर आएगी वो मशीन चलती भी होगी, नाक आंख दिमाग मुंह हाथ पैर टांगे, कौन सी चीजें चलती नहीं है? ठीक है, तो आप मैं कितने रुख से बने और जानवर वो लजी खलक को मिन्न से आएगा। तुम्हें बनाने वाले हस्ती जो है वो एक है, उसने दो थे आपको बनाया, मेल फीमेल, ना मेल है ना फीमेल है। आपको खाने की फैसाइश दी, जमीन को हुक्म दिया। अच्छा पहाड़ों में क्यों ऐसे जो बिल्कुल चिड़चिड़े पहाड़ होते हैं उनमें पहाड़ क्यों नहीं होते? जमीन में एक बीज बाजरे का इतना सा डालते, जब बाजरा बड़ा हो जाता है उसमें कई सौ दाने बाजरे के होते हैं, वो एक छोटा सा बाजरा कई सौ दानों में कैसे तब्दील हो गया? यानी उस दाने की भी नस्ल चलती है, आदमी की भी नस्ल चलती है। नस्ल चबाने वाला कौन है? अल्लाह। अब आ गया, अब मैं मुख्तसर करता हूँ, इसको देर हो गई। एक है आदमी, वो किससे बना? खलकाकुम मिन नुतफतिन सुम्मा मिन अलकतिन सुम्मा मिन मुदगतिन सुम्मा मिन मुखल्लकतिन वगैर मुखल्लकतिन लिनुबय्यन लकुम वनुक़िर्रु फिल अरहाम कैफ़ यशा। हमने उलट पुलट उलट पुलट करके माँ के रहम में एक तस्वीर बनाई, उलट पुलट पैर उंगलियां टांग ये ऊपर का जिस्म हाथ पैर ये सब उलट पुलट नहीं है, यूं भी है यूं भी है, आंख यूं भी देख रही यूं भी देख रही। आप जमीन और मट्टी ने मिलकर आपके लिए गिजा फराम की, आपके लिए दरख्त फराम किए, दरख्तों को आपने जलाया, आग जलाई, खाना पकाया, बारिश बरसाई, ऊपर आसमान बनाया, नीचे जमीन बनाई। अगर ऊपर आसमान ना हो और सूरज निकले, बताइए कितने आदमी जिंदा रहेंगे? नहीं रहेंगे।
सात आसमान से छन के धूप यहां आती है। जमीन सात बनाई, जमीन तख्ते की तरह, किसी तख्ते पे खेती बाड़ी है, किसी तख्ते पे पत्थर है, किसी तख्ते पे जवाहरात है, किसी तख्ते पर गैस है, किसी तख्ते पर मिट्टी का तेल है, और किसी तख्ते पर पानी है, और किसी तख्ते पर कुछ भी नहीं है। अदर खड़ा हुआ, अल्लाह के सारे खड़ा हुआ है। जमीन में कभी कोई सुतून देगा? आसमान पे कोई सुतून देगा? चलो जमीन तो आप कहें जी जमीन पर पड़ी हुई है, भाई किस चीज से पड़ी हुई है? जमीन तो ये है, जब अल्लाह ने कुन फरमाया जमीन तो नहीं थी। वो अंजल में समाये मान अखरज भी मिनत समरात रिस्कुम, हमने आसमान से पानी नाजिल किया, हमने जमीन को बिछोना बनाया, हमने जमीन के अंदर पैदाइश की सलाहियत अदा फरमाई। अब देख लें आप जमीन पे कितनी चीजें, शुमारिया से ज्यादा सेब है, केला है, गंदम है, बाजरा, पता नहीं कितनी चीजें। तो पैदाइश का उसूल क्या हुआ? जमीन पर पैदाइश का उसूल क्या है? सीधी सी बात है भाई, जमीन खोदो, दाना डालो, पानी उन्हें दो, दरख्त बन जाएगा, ठीक है। और आसमान क्या है भाई? आसमान का तो हमें कोई सुतून नजर आता नहीं, फिर काहे पे खड़ा है? सात आसमान है। सात आसमान का मतलब ये आसमान और इसके ऊपर का आसमान, 14 आसमान, जैसे एक वर्ग के दो समय होते हैं। इन सब में अल्लाह की मखलूक है। जो ये सितारे आपको नजर आ रहे हैं ये सब मखलूक हैं, ये सब जमीनें हैं। अच्छा अब देखिए एक सवाल है, सितारे का मतलब सयारा, सयारे का मतलब एक पूरी आबादी, बस्ती, आसमानी दुनिया। जिस तरह ये बताते नहीं, लेकिन मैं आपको बता, ये आसमान यूं है ना, तो यहां क्या नजर आते हैं? क्या नजर आते हैं भाई? सितारे नजर आते हैं, ये रोशन कैसे हैं? इसमें ना कोई तार नजर आ रहा है, ना कोई स्विच नजर आ रही। ये आसमान है, ये कुमकुम है, इसके ऊपर उन कुमकुम की पूरी मशीनरी लगी हुई है। तो रात को चांद निकलता है, रात को चांद रोशनी मुंतकिल करता है सियारों, दिन को सूरज निकलता है, तो सूरज उन सितारों को चार्ज करता है। अब सात आसमान है, लेकिन सात आसमान को रोशनी कहां से मिल रही है? इस आसमान को सूरज से मिल रही है। वो जो आसमान में जो दुनिया, उसे रोशनी कहां से मिल रही है? नार नहीं है, नूरु नूर। इस आयत का तर्जुमा सुने, कैद पड़ी पहली
ऐत क्या पूरी थी है? एक बोलो यार, मैं भूल गया क्या पड़ी थी भाई। अल्लाह नूर समावात है, बोला अल्लाह आसमानों और जमीन का नूर है। ठीक है, अब जमीन पे जो लोग पैदा हो रहे हैं वो तो कीचड़ के हैं, मिट्टी के हैं, चढ़ांद के हैं, ऐसी बदबूए खड़े नहीं हो सकते। मैं मुझे तजर्बा है उसको। अब ये क्या है, आदमी को खनखनाती बजनी मट्टी से बनाया, आदमी को सिया रंग कीचड़ से बनाया, और आदमी को घटता बढ़ता बनाया। दुनिया में घटता बढ़ना है नहीं भाई। एक बच्चा है छोटा सा होता है इतना बड़ा हो जाता, बैस कर इतना सा होता वो इतना बड़ा हो जाते, घर बाहर एक बनाना चाहते हैं तीन मंजिल चार मंजिल बन जाते हैं। ये दुनिया क्या है, ये दुनिया क्या है, घटना बढ़ना नहीं है। बच्चा 1.5 फुट का होता है, फिर 7 फुट का कैसे हो जाता है? क्या 1 फुट 2 फुट हमने किसी ने देखा है? साइंस ने भी नहीं देखा, भी अंदाजे ही लगाते हैं। कद छोटे भी होते हैं, कद बड़े भी होते हैं। छोटे कद को भी आप नहीं नाप सकते कि भाई इतने साल का इतने कद में होगा, दरख्त का भी कद नहीं नाप सकते। दरख्त इतना सा होता है, उसके 2 पत्ते होते हैं, होते नहीं होते, और कितने पत्ते हो जाते हैं? आपने 2 पत्ते गिने हैं, तो दरख्त बड़ा हो गया, कोई पत्ते गिन सकता है? इसका क्या मतलब हुआ? अल्लाह ताला फरमाते हैं, तखलीक का भी एक निजाम है। एक तखलीक जो है नूर से है, और एक तखलीक जो है वो मट्टी से है, कीचड़ से है, सड़ान से है, नुतफे से है, चिपकते गारे से है, जो हम बैठे हुए हैं। ये खुशबू इतनी क्यों लगाते हैं लोग? सबसे ज्यादा सेहत खुशबू की होती है, क्यों लगाते हैं, क्यों लगाते हैं भाई? बू आती है ना जी, सब में से बू दूर करने के लिए लगाते हैं ना भाई। हाँ बोल दो जरा सी, ठीक है, वो लगाते हैं तो वो खुशबू खत्म हो जाती है, दब जाती है। खत्म तो नहीं होती। आप मिसवाक न करें, पास बैठो आदमी उठ के चला जाएगा, इतनी बदबू होगी। इसका मतलब है कि हमारी जो विलादत है, हमारा जो दुनिया में पैदा होना है, वो क्यों है, उसकी वजह क्या बनी? और करो, मैं बता चुका हूं आपको 2-3 दफा, नहीं है। जन्नत का लिबास अलग है, आदम मुहम्मद से जब जन्नत में अल्लाह की नाफरमानी हुई तो सबसे पहले उनके ऊपर से जन्नत का लिबास उतर गया। उन्होंने खुद को उड़िया देखा, उन्हें तलाश हुई कि हमारी सदर पोशी हो, तो वहां उन्हें जो चीज नजर आई वो केले के पत्ते नजर आए। ये कुरान, बाइबल और आसमानी किताब में तफसील के साथ बयान है। और उन्होंने सतर पोषी के लिए केले के पत्ते से अपनी सतर पोषी की, ठीक है। लेकिन जब इस दुनिया में आए वो सतर पोषी भी खत्म, इसलिए वो पत्ते जन्नत के थे। जब दुनिया में आए
अब प्रत्यय गायब है। अब यहां जन्नत की जो हमें आदत पड़ी हुई है सदर पोषित की, सबसे पहले अम्मा ने पैदाइश से पहले बच्चे की सतर पोषी के लिए कपड़े बनाए, नहीं बनाए बताओ? तो ये सतर पोषी क्या हुई भाई? सतर पोषी कपड़े क्या होती है? कपड़ा कहाँ से पैदा होता है? कहाँ पैदा होता है? जमीन में। और जमीन में गोबर और खाद न डालने तो रुई होगी? तो दाफन बना। तो जो बच्चा ऊपर से आया साफ सुथरा, सबसे पहले आपने उसको गंदगी से रोशनास कराया। ये वो दिमाग है जो जन्नत में नाफरमानी का दिमाग था। लेकिन दूसरे आलम में जाता है वो फिर आप उसको लिबास पहना देते हैं। पहनाना चाहिए, क्यों? जन्नत में नाफरमानी हुई है। जमीर ये कहता है कि जन्नत में नाफरमानी जो हुई है, अल्लाह के बंदो दुनिया में तो नाफरमानी ना करो, कुछ तो लिहाज करो। जन्नत का लिबास अलग है, दुनिया का लिबास अलग है। वहां भी हूरे होते हैं, वहां भी गिलमान होते हैं, वहां भी मर्द होते हैं छोटे, और जो बड़े जवान होते हैं वहां उनकी शादियां होती हैं, वहां खाना पीना होता है, घर होते हैं, घर नहीं भी होते। वो एक दुनिया है जो नूर नला नूर है, व्याहदिल्लाह नूर ही यशा, अल्लाह नूर समावात वलार मसलो नूर। ये जो रोशनी आग है, हाथ लगा कर देख लो, जल जाओ। वो रोशनी है, विकादु ज़ैतुआ युज़ीउ, उसकी छाएं फूटती हैं, बोलोलम दंसनार, लेकिन वो आग नहीं है। नूर नला नूर, वो नूर दर नूर है। यहदिल्लाहु नूर ही मन यशा, जो लोग जन्नत में जाते हैं और अल्लाह जिनको चाहता है मैं ये शाह वो नूर अता फरमा देता, और जन्नत में ये तमाम गब्दो गुबार धुल के आदमी जन्नत में नूर की शक्ल में, अगर उसने यहाँ ताबेदारी की है, वहाँ मुकीम होता है, वहाँ घर है, वहाँ महल है, वहाँ दूध की नहरें हैं। अभी आप ये देखिएगा जो बोर्ड लगा हुआ है उसमें जन्नत का पूरा नक्शा है। किसी से खड़ा करके पूछिए इसमें जन्नत कौन सी है, ये क्या है, आपकी समझ में आएगा। हम हर साल कोशिश करते हैं अल्लाह के दीवी तौफीक से ऐसा कैलेंडर बनाए जिसको लोग पढ़ें समझें। इसमें आप जन्नत भी नजर आएगी, इससे आप जन्नत का दूसरा रुख भी नजर आएगा। देखिए उस दरख्त को जाकर उसमें तबसरा कीजिए, लोगों से पूछिए नक्शा क्या बन गया। एक नक्शा उसी में रद्द बल करके लंदन में भी जाता है, लंदन में वहां सालाना उर्स होता है आदम डे, यूरोप के बहुत शहरों में होता है। तो आप से दरखास्त है कि वहां जाए, हुजूम ना करें, थोड़े थोड़े लोग जाए। मैं इख्तिताम करता हूँ, अऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। Oh!
आपकी मोहब्बत से, इनायत से, तवज्जो से और दुआ से मैं इस काबिल हुआ हूँ कि आपके सामने जो अल्फाज हैं मेरे जुबान से अदा हो गए हैं, मेरा ख्याल है अब वो जो स्पीड मिली थी अब वो मुतासिर हो गई। मैंने देखिए कुरान की आयत पढ़ी, अलिफ लाम मीम, अलिफ लाम, अलिफ लाम मीम रा, यासीन, वल कुरान अल हकीम, ये आयतें, ये आयतें उन सूरतों के उन्वान हैं जो आप पढ़ते हैं। ज़ालिकल किताब ला रैब फीह, कुरान करीम में शक नहीं है। अब यहाँ जितने भी लोग हैं, अल्लाह का कोई नेक ही बंदा हो सकता है जिसको शक ना हो? अब बताओ, शक आता नहीं आता? सबको आता है, किसी को आता है? सबको हाथ उठाए, ठीक है। शक को अल्लाह ने मना किया है या इजाजत दी है? ला रैब, ये किताब कुरान, ला माने नहीं, रैब माने शक, नहीं है शक इस किताब में, ठीक है, ही है इस किताब में। अब कुरान से इस्तफादा करने की पहली शर्त क्या हुई? जी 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 बोलो, मैं खत्म कर रहा हूं। शक न हो। माशाल्लाह इतने सारे लोग बैठे हैं जिनको शक नहीं है, वो कुरान से इस्तफादा कर सकते हैं। जालिगल किताब, इस किताब में शक नहीं है, ठीक है। दूसरी बात यह है, शक न होने वाले बंदे को मुत्तकी कहते हैं। मुत्तकी के माने यूमिनून बिल गैब, वो अल्लाह को देखता है, अल्लाह उसके दिल में बसते हैं। जहां दो बंदे वहां एक अल्लाह है, ये सब कुरान हदीस बयान कर रहा हूं आपको। हम तो नहीं देखते दो आदमियों, या मूसा क्या है वो जो अपने जूते उतारे, या मूसा अब तुम पाक जगह पर हो, पाक जगह पर हो, या जूते उतार, अदब से आओ। जूते उतार बैठ गए, अल्लाह की तजल्ली का दीदार हुआ, बेहोश हो गए। और ये भी बताया जाता है तफसीर में कि जब वो इस कैफियत से यानी उठे सजदे से, तो सारी दाढ़ी काली जवान पे सफेद हो। क्यों? नूर, नूर ने 80 साल में 80 साल में होता, ठीक है। अब क्या लालिकल किताब, ये किताब दारे, इसमें शक नहीं है। हुदल मुत्तकीन, ये किताब किन को हिदायत देती है? किन को हिदायत देती है भाई? हुदल मुत्तकीन किन को हिदायत देती है? मुत्तकी कौन लोग हैं? अल्लाह जी ना, मुत्तकी लोग कौन है? यूमिनून बिल गैब, जो गैब पर यकीन रखते हैं, देखते हैं, यकीन बगैर। इसमें जान है, जान है इसमें, है ना? हम जब मर जाते हैं तो जान वहां चली जाती है, अरे भाई जान कहाँ चली जाती है?
क्या कह रहे, क्या कह रहे बेगैर? अरे भाई आगे कहू नहीं, अरे आदमी आगे आ जा। हाँ क्या कह रहे, आपने देख लिया, इकरार कर लिया सबके सामने या दिल में? अल्लाह भी थे वहां, हम सब भी थे, फरिश्ते भी थे, सबकी गवाही है कि मैंने ये कहा है। जब अल्लाह ने कहा रब्बुकुम, मैंने अर्ज किया कालू बला, जी हाँ आप मेरे रब हैं, आपने मुझे पैदा किया और मैं सजदे में चला गया। मैंने चला गया का मतलब है आदम चला गया। जब आदम चला गया तो हमारी हैसियत आदम के अलावा कुछ है, हव्वा के अलावा कुछ है? उन्होंने तो भाई सजदा कर लिया, अल्लाह को समझ भी लिया, अल्लाह की बातें भी समझने लगे। अल्लाह ने यह भी फरमाया कि इस दरख्त के करीब नहीं जाना, उनसे तामील नहीं हुई, सैब हो गया, भूल हो गया, वो दरख्त के करीब चले गए। हुआ क्या, वो दरख्त के करीब जाने से जन्नत से निकाले क्यों गए? अल्लाह ने मना किया था, ला तकरबा हाज़ी शजरा था, इस दरख्त के करीब नहीं जाना, इसका खोज नहीं लगाना। अगर तुमने इसका खोज लगाया फतकूना मिन ज़ालिमीन, अब तुम ज़ालिमों में हो जाओगे और ज़ालिम लोग जन्नत में नहीं रह सकते। नतीजे में उनके ऊपर जो जन्नत ने का जो लिबास पहना हुआ था, जो जनाब जो लिबास पहना हुआ था वो उतर गया। जब वो उतर गया उन्होंने अपने आप को नंगा उड़िया महसूस किया, पहले नहीं किया, जन्नत के लिबास में नहीं किया। जब उन्हें शर्म आई, हया आई, तो उनका हम क्या करें, किस तरह ये क्या हुआ? तो वहां वो केले का दरख्त था, उसके पत्ते लेके अपने आप को छुपाया। ठीक है, अब ये बताओ, अब ये बताओ, यहाँ हम जो जो हमारा नंग है वो तो उसमें भी है, गाय में भी है, भैंस में भी है, खामोश में भी है भाई। जमा बकरी और बकरा और मैं, तो ये पानी गिर गया सारा, बकरी या बकरा हमारी तरह ही होते हैं ना। बकरा मर्द की तरह होता है, बकरी मौरत की तरह होती, उसकी भी चार टांगे होती हैं, हमारी भी चार टांगे, हमारी दो टांगे दो हाथ हैं, उसकी भी दो टांगे दो हाथ हैं। ये क्या, क्यों सोचने की बात है भाई? मैं ख़त्म कर रहा हूँ, मुझे बताओ, एक बकरी है वो कपड़े नहीं पहनती, एक खातून है मौजूद खातून में उसने कपड़े पहने हुए, तो इसमें क्या फर्क, क्या फर्क है? बकरी कपड़े नहीं पहनती बेटा, आदमी सदर पोशी करता है, ये फर्क नहीं है? तो ये सदर पोशी जो है, ये कौन सी सदर पोशी भाई? जन्नत के अंदर जो आपने पत्ते लपेटे थे वो सतर्पोश, लेकिन उन पत्ते लपेटने से जन्नत का दाखला रुक गया, इसलिए कि जन्नत का माहौल अलग है, जन्नत का एटमोसफियर अलग है, और जन्ने में जन्नत की रिहाइश अलग। सुन के हमारा जिंदगी का लाहे अमल क्या होना चाहिए,
जोर से यहाँ के बोलो, बीमार जोर से शिवत बोलो ताकि सब सुने। माइक ऑन नहीं है जी, बुलाओ उनसे। अब सारी स्पीच से जो बात समझ में आई वो ये है कि दो तरह की तर्ज फिक्र है। एक वो तर्ज फिक्र है जो अल्लाह ताला के लिए पसंदीदा है, और एक तर्ज फिक्र वो है जो नापसंदीदा है। पसंदीदा तर्ज फिक्र ये है कि अल्लाह ताला की नाफरमानी ना हो, फरमा बरदारी हो। बस और पूछी हुई इन्होंने बहुत अच्छी बात की। और अब्बा जी एक चीज ये भी इसमें वाजे होती है कि सतर पोशी जब की तो इंसान को अल्लाह ताला ने अशरफुल मखलूकात बनाया है और उसको शर्म हया दी, उसको वो अपने आप को बेहतर बना के सामने पेश करता है लोगों को। ठीक है, इसलिए भी मतलब वो अपने आप को ढांप के रखता है। मैं तो देखिए मेरा आप मेरी बात समझी ही नहीं। आदमी जन्नत में रहता था तो जन्नत का लिबास अलग है, ठीक है। तो जब उसने जन्नत का लिबास उतारा तो वो उड़िया हो गया। बात कर दी, ये जब लिबास आपने पत्तों का केले के पत्तों का पहना मारा गया, आपने कपड़े का लिबास पहन लिया। वहां कपड़ा नहीं था, वो कपड़ा नहीं था जो आपने में जन्नत में पहना जाता है। और साहब कोई? अस्सलाम वालेकुम बाबा जान, मुझे ऐसे लगता है कि ये जो लिबास है वो इस दुनिया और इस मीडियम के लिए जरूरी था। जो असल हमारा लिबास है वो रूह है। क्या नूर? अल्लाह ताला का नूर है। ठीक, यानी हमें इस दुनिया में, यानी जैसे मीडियम चेंज होता है, इस दुनिया में रहने के लिए हमें ये मिट्टी का लिबास चाहिए था। तो देखो जी बात सुनो, रूह जो है, रूह रू एक करंट है। ये आपका जिस्म जो है ये करंट नहीं है, ये उस गलीज चीज से बना हुआ है जिसकी बू किसी भी तरह के वारा नहीं है। आपके ऊपर गुसल वाजिब हो जाता है, आप नमाज नहीं पढ़ सकते। ये सजा का लिबास है। फिर बात जन्नत, जब आप जन्नत में जाएंगी तो ये कुर्ता पजामा पहन के जाएंगी। जब आप किसी लेबोरेटरी में जाते हैं तो आपको लेबोरेटरी के कपड़े पहनाए जाते हैं, बगैर उसके वो अंदर जाने नहीं देंगे आप। बाबा जान मुझे जो समझ में आया, हमें वही नूर का लिबास वापस हासिल करना होगा। नूर का वाकिफ तो आप हैं। अल्लाह नूर समावात वल अर्द, कि अल्लाह तमाम आसमानों का और तमाम जमीनों का और बेशुमार दुनियाओं का क्या है? नूर है। नूर का तो मसला हल हो गया। अल्लाह नूर समावात, ये जो कुछ हुआ नूर के लिबास ने किया, ये बगावत हुई। अच्छा भाई अब मर्दों से कह दो फिर खत्म करते हैं। इधर साहब मेरे ख्याल है सारे मर्द जो हैं ये सब समझ गए, इसलिए कोई सवाल नहीं करते। अबी जिस देश से हम निकले जन्नत से सजा याफ्ता हो के, उसकी उसमें दोबारा जाने की जदोजहद दोबारा बताए आराम से। जन्नत में परेशानी भूल जाएगा आदमी, जन्नत में पैगंबरों की क्या चश्मे होंगे, क्या साया होगा,
इसके बिल्कुल उलट जन्नत है। वो जो इस वक्त हमने वो लगाया, क्या कहते हैं उसे, जो इसको क्या कहते हैं जो लगाया, उसको जाके देखिए, पेनाफ्लेक्स जो लगाया, ज्यादा हो ज्यादा, अगर गलती हो गई हो तो दरख्वास्त है कि दुआ करें अल्लाह ताला मुझे माफ करे, मैं भी अल्लाह ताला से माफ करता हूँ। मैंने कोशिश की आप सब जरा से कि जन्नत आपने बहुत सुनी है, एक नक्शे को जोर आ गए और एक जगह जनाब वहाँ दरख्त लगे हुए हैं, फल लगे हुए हैं, फूल हैं, आप कहाँ जाएंगे, कहाँ जाएंगे, जहाँ फूल होंगे दरख्त होंगे, साया होगा, नींद होगी, हूरे होंगे, गिलमान होंगे, तब दिखे ना आप, अब आपको सारी भाई हमारे साथ ही होंगी जन्नत, अगर अल्लाह ने हमें वहां भेजा। और अगर ये भाई हैं हमारे, और अगर हमने जन्नत के काम नहीं किए तो फिर वो दोजख से रखी। कुरान सुन, हम लोग कुरान नहीं पढ़ते ना, इसलिए हमें पता नहीं, कुरान ऐसी किताब है, सारी कल किताब, इस किताब में शक नहीं है, ला रहे, हर बात में शक है। साइंस की बड़ी से बड़ी किताब ले ले, उसमें शक है। एक आदमी इजाद करता है, दूसरा आदमी रद्द कर देता, एक आदमी को वो जनाब बहुत इनाम और इकराम देते, जमीने देते, दूसरे को भी देते, अरे भाई जब वो ठेल के खत्म हो गई तो दूसरे को क्यों दे रहे। बहुत दूर से इस मौसम की खराबी की बिना पर तशरीफ लाए, सब मेरे आप बहन भाई बच्चे बच्चियां और तमाम बुजुर्ग मेरे दादा नाना के रिश्ते से, सब हम आदम की औलाद और आप उसमें भाई भाई है, हमारी माँ एक है, अम्मा हुआ, हम सब सब के अब्बा एक है, हजरत आदम, हम उनकी औलाद हैं। औलाद ने किसी ने सहूलत के लिए मजदूरी कर ली, किसी ने कारोबार कर लिया, गंदुम सब खाते हैं, सोते सब हैं, सर्दी सबको लगती है, तो क्या किसी के पास अगर पैसे कम हैं वो आदमी नहीं रहा। क्यों जी, या जिसके पास पैसे हैं वो फरिश्ता हो गया, फरिश्तों को तो पैसे की जरूरत ही है। तो मेरा इस वक्त का जो मेरा खुलासा है वो ये है कि हम सब आदम की औलाद हैं, उसमें कुछ लोग दहरी हो गए, कुछ लोग मुशरिक हो गए, कुछ लोग मुनाफिक हो गए, लेकिन एक बड़ा गिरोह मुवाहिद भी हो गया अल्लाह को मानने वाला, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल करने वाला। अल्हम्दुलिल्लाह, हम शुक्र करना चाहिए, हम उन लोगों में अल्लाह ने हमें शरीक किया, हमारे काफिला बनाया जो दिलो जान से हुजूर पाक को चाहते हैं और उनकी शफात के मुतमन्नी हैं। हमारा एक फर्ज है, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ फरमाया वो सब कुरान में है। हम क्यों सिरात मुस्तकीम को सही मानों में नहीं देख सके, क्यों? अब आप एक किताब पढ़े उर्दू की बगैर तर्जुमे के, सवाब तो ये है कि उस किताब को आप समझें, तो आप समझ गए किताब, समझ गए हैं? बेचारे नहीं समझे, हम अंग्रेजी पढ़ते हैं, पूरी किताब पढ़ते हैं, ठीक है, ए बी सी डी ए वो,
लंदन जाते हैं, अमेरिका जाते हैं, मिस्र जाते हैं, चीन जाते हैं किताबें पढ़ने। क्यों क्यों? क्या हमें चार पैसे ज्यादा मिलेंगे, तनख्वाह ज्यादा मिलेगी? फिर मैं इस बात को दोहरा रहा हूं, अम्मा के पेट में किस तनख्वाह से आपने दूध पिया? अब्बा की जायदाद में आप शरीक हो गए, किस पैसे से शरीक हुए? आप उसमें भाइयों भाइयों ने क्या मुकदमा नहीं लड़ते? हम लोग बाप की शफकत है, मोहब्बत है, औलाद से ताल्लुक है कि वो अपनी जायदाद बांटता है बेटियों में भी औलाद में भी। वो दुकानें मन उन उन अपनी जायदादों का यतीम खाने भी तो बना सकता था, उनके दिल में किसने डाला कि वे बच्चों के लिए कुछ करना? इसीलिए हम मुराद को छोड़ते। कि उसने ये भी कहा ज़कात दो, उसने ये भी कहा कुर्बानी करो, उसने ये भी कहा सदका दो, उसने ये भी कहा कि यतीम खाना बनाओ, उसने ये भी कहा बच्चों को तालीम दो, उसने ये भी कहा। एक आदमी करोड़पति है, वो एक 50 लाख रुपए लगा दे मकतब बन जाएगा, और एक आदमी बेचारा गरीब है, वो एक यतीम को गरीब को खाना खिला देता है, वो ज्यादा मुतबर है जिसने अपना भूखा लेके खाना खिला दिया है। ये नहीं, अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे और हमें सबसे पहले ये करना चाहिए। मेरी दरख्वास्त भी है और छोटों से छोटों को हुक्म भी है कि कुरान पाक की जो सूरत हैं 10-12 छोटी छोटी हैं, कुल अल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम युलद वलम यकुन लहु कुफुवन अहद, भाई ये तो हमें हिफ़ज़ याद है, इसके तर्जुमे याद कर लो। अच्छा अब देखो तर्जुमा, कुल अल्लाहु अहद, अल्लाह को सब जानते, अहद को कौन नहीं जानता? आज क्या होता है? एक होता है ना अल्लाह एक है, अल्लाह समद, समद माने बेनियाजी। बताइए क्या हम लोग बेनियाज नहीं होते? कुर्बानी करना बेनियाजी की अलामत है, किसी को तालीम देना बेनियाजी की अलामत है। अल्लाह समद लम यलिद वलम युलद, ना उसका कोई बाप है और ना वो किसी का बेटा है, ठीक है? लम यलिद वलम युलद वलम यकुन लहु कुफुवन अहद, वो उसका कोई खानदान भी नहीं। लेकिन हम, क्योंकि हम एक नहीं है, आदमी एक होता ही नहीं, आदम से लेके अब तक कह दो कितने आदमी हैं, रिश्ते में रिश्ता, रिश्ते में रिश्ता, रिश्ते में रिश्ता। अल्लाह समद, हम एक हद तक बेनियाज भी हैं, लेकिन जब खुदा ना खास्ता कोई तंगी तुश्ती होती तो हम नाउज़बिल्ला ये भी कहते हैं अल्लाह मेरे को है, ये गुस्ताखी नहीं है। अल्लाह अगर अमीरों का है तो आप जिंदा कैसे हैं? आप रोटी कैसे खा रहे हैं? आप बीमार होते तो अच्छे कैसे होते हैं? आप चल फिर कैसे रहे हैं? बेनियाजी का मतलब ये कोई अल्लाह को माने ना माने, हिंदू हो काफिर हो दरिया हो मुश्रिक हो, रोजी अल्लाह सबको दे, वालदेन को औलाद अल्लाह सबको देते, घर अल्लाह सबको देते हैं अगर वो घर लेना चाहे तो। नहायत फजूल खर्च लोग मेरे पास आते हैं, बड़ी बड़ी तनख्वाहें बताते हैं, घर के लिए दुआ कर दो। अरे भाई फजूल खर्च करो, पैसे जमा करो, घर बन जाएगा।
नहीं, खुद खर्ची भी नहीं छोड़नी। और जनाब बाजार में जाके जो कपड़ा 50 रुपये गज मिलेगा वो 500 रुपये गज भी खरीदेंगे, कह देंगे घर भी नहीं। ये ऐसा नहीं है, अल्लाह सबका अल्लाह मालिक है, कदीर है, कादिर है। और मखलूक का सरपरस्त है, कोई सरपरस्त आदमी अम्मा अब्बा जो है अपने बच्चों को भूखा नहीं रख सकते, अपने बच्चों को बगैर कपड़े नहीं रखते। अल्लाह हम सबसे ज़्यादा ख्याल करने वाले अब्बा और अम्मा होते हैं, अम्मा ज़्यादा होती है। तो अल्लाह से बड़ा अम्मा कौन है भाई? अम्मा तो अल्लाह का दिया हुआ बच्चों को खिलाती है। अगर अल्लाह ज़मीन में फल फ्रूट पैदा ना करे तो अम्मा कहाँ से खिला देगी? अल्लाह सब ज़मीन को बंजर बना दे, कुछ हो ही ना, फिर हम सब मर जाएंगे ये जीते रहेंगे? हम सब कपड़े पहन सकेंगे? हम सब सो सकेंगे? हाँ, मर सकते हैं। अल्लाह ने इसका इंतज़ाम किया। पानी, अभी क्या कराची में आपको तकलीफ है पानी की? अल्लाह ने तकलीफ नहीं दी भाई, आपका तजुर्बा है। जब पानी कम होता है बादल आते, इतनी बारिश बरसती, इतनी बारिश बरसती, ये हो गया। अल्लाह आपको सुकून और राहत के, सुकून और राहत के सामान फराहम करते हैं, अच्छे सरपरस देते हैं, सेहत देते हैं। और जो लोग नाफरमानी करते हैं या गफलत बरतते हैं, उनको अल्लाह ताला गैस भी भेज देते हैं, गैस भी अल्लाह की मखलूक है, और उनको कैंसर भी भेज देते हैं, उनको मच्छर भी भेज देते हैं। और जो लोग अच्छे होते हैं अल्लाह ताला उनको महफूज करते हैं। दो रुख है, एक रुख अल्लाह को पसंद है, मखलू कर रहा हूँ, एक रुख अल्लाह को पसंद है और दूसरा रुख का बने, एक रुख अल्लाह को पसंद है और दूसरा रुख जिंदगी का शैतान को, दूर से कहो ना शैतान को। अब हमारा काम यह है, हम अपना मुहासबा करें कि हम शैतान के रास्ते पर चल रहे हैं या रहमान के रास्ते पर चल रहे हैं। झूठ हम बोलते हैं, गीबत हम बोलते हैं, नमाज हमने छोड़ दी जो छोड़ ही नहीं सकते, रमज़ान में पर्दों पे ढक के खाने भी खाते हैं, क्या अल्लाह पर्दे के पीछे नहीं देख रहा कि ये रोज़ा खोल बैठे हुए? फिर अपना मुहासबा करो, वो काम करो जो अल्लाह चाहता है। जब वो काम करोगे, अल्लाह के जितने फरिश्ते हैं हाथ बांध के जोड़ के आपके खादिम बन जाएंगे। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे, हम ये बात समझ सकें कि अल्लाह को कौन सी बात पसंद है और कौन सी बात नापसंद है। कोशिश करो पसंदीदा बात करो अल्लाह की, और नापसंदीदा ना करो। एक आदमी रिश्वत लेता है, ना ले रिश्वत। ऐसे भी लोग हैं जो रिश्वत लेते हैं, बहुत अच्छे कारोबार करते हो। अल्लाह ने कहा था जो सूद देता है वो मेरे साथ हालत जंग में मेरे ऊपर तीर फेंक रहा है मारने को। आप नफे का सौदा करें, सूद का सौदा ना करें। पहले जमाने में 1400 साल में क्या हमेशा ही सूद रहा है? ऐसा नहीं है, आप कर सकते हैं।
واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين اللہ تعالی ہم سب کو صراط مستقیم پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالی ہمیں نمازی بنا اور سب سے پہلے یہ کہ نماز کا ترجمہ ہمیں یاد ہو تاکہ جب ہم یہ کہیں الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم تو ہم اللہ کے حضور کہہ کے اللہ کی حمد بیان کر رہے ہیں کہتے ہیں اے اللہ آپ ہی ہمارا رب ہے آپ نے ہی ہمیں پیدا کیا ہے آپ نے ہی بچپن سے جوان کیا ہے آپ نے ہی ہمارا رزق پیدا کیا زمین رزق پیدا کری ہم رزق عطا ہماری جو غلطی ہے کوتاہیاں یا اللہ آپ سے معاف فرما دے یا اللہ ہمیں نماز پڑھنے کی توفیق عطا روزہ رکھنے کی توفیق عطا روزہ رکھنے کی توفیق آپ روزہ کو ذرا پڑھیے تو صحیح صحت میں کتنے اچھے پہلو نکلتے ہیں روزہ رکھنے سے اللہ ہمیں غیبت سے بچا آپ نے کسی کی غیبت کی اس کو جا کے کسی نے کہہ دیا تمہاری برائی کر رہا تھا وہ تمہارا دوست تھا دوست کا بن حدیث شریف میں جب کوئی غیبت کرتا ہے کسی کی تو غیبت کرنے والا اس کی جس کی غیبت کی جا رہی ہے خون پیتا ہے خون جب کوئی غیبت کرے تو یاد کرو حضور پاک نے فرمایا غیبت کرنے والا اس کا خون پیتا ہے کرو تو صحیح غیبت سے بچ جاؤ گے الحمدللہ آپ سب ذات کو اللہ تعالیٰ خوش رکھے صراط مستقیم پر مجھے آپ کو قائم کرے نماز کو ترجمے کے ساتھ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے بزرگوں کا احترام بھی کرے میرے سامنے ایسے واقعات بھی آئے ہیں کہ بچوں نے اپنے باپ کو اس لیے کہ وہ کھانسی کھانستے تھے اے جی کے یہاں داخل کر دیا اور وہ اے جی کے یہاں بچوں کو رات کو یاد کر کے روتے ایسے بھی لوگ ہیں جو بیچارے خواتین ہیں ان کے سر پہ سب سے پہلے اس طرح پھروا دیا گیا اس لیے کہ جوئیں نہ ہو جائے ایسے بھی لوگ ہیں جو وہاں مر جاتے ہیں ماں باپ بہن بھائی جو بھی ہے سب کو مرنا ہے تو اے جی صاحب نے بہت عظیم آدمی بڑے آدمی یہ قانون بنایا ہے کہ بیمار ہوں گے جب نہیں ابتدا کریں گے قبر بنائیں گے اس کی ابتدا نہیں کریں گے کچھ بھی کریں ہم یہ نہیں بتائیں گے ہم اس کی ابتدا بھی نہیں دیں گے کہ تمہارے بڑوں کا بزرگ کا کسی کا انتخاب آپ خبر ڈھونڈتے پھریں گے آپ کو نہیں ملے گی ہم نہیں بتائیں تو بھائی دیکھو ایسے اہدی صاحب لوگ بھی ہیں اہدی صاحب جیسے لوگ بھی ہیں ایسے ماں باپ بھی ہیں جو نماز پڑھتے ہیں چھوٹے چھوٹے بچے آ کے پیچھے کھڑے ہوتے ہیں نماز پڑھتے ہیں آپ کے یہاں بھی بہت ساری مثالیں ہوں گی یا اماں مصلا بچھاتی چھوٹے چھوٹے بچے آ کے کھڑے نہیں جاتے نماز کو چھوٹے چھوٹے مسلے ان کے ہوتے ہیں وہ گھر میں خوبصورت لگتے ہیں سلام میں پہل کراتے ہیں ہندوستان میں ہر آدمی ایک دوسرے آدمی کو سلام کرتا تھا ہندو نمستے کہتے تھے انگریز گڈ مارننگ کہتے تھے وہ ابھی بھی کہتے ہیں انگریز ابھی بھی کہتے ہیں آپ کسی پارک میں جائے سائے کرنے جتنے لوگ آئیں گے بوڑھے بوڑھے جوان جوان گڈ مارننگ گڈ مارننگ گڈ مارننگ اور ہمیں حکم ہے چھوٹوں کو بڑوں کو سب کو کہو سلام پڑے سلام ہی ختم ہو گیا بھائی
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ سے درخواست ہے کہ آپ جتنا بھی ہو سکے نماز کی ضرور پابندی کریں, اور مجھے بھی میرے لیے بھی دعا کریں, مجھے بھی اللہ توفیق دے کہ میں گناہ صغیرہ کبیرہ سے بچوں, اور جو میرے مرشد میری ڈیوٹی لگا کے ہیں جب میں ان کے پاس جاؤں کروں تو وہاں میں شرمندہ رہوں. بس آمین یا رب اللہ. معزز خواتین و حضرات, ابھی آپ مرشد کریم کی تسنیم و کوثر میں دھلی ہوئی زبان سے بصیرت افروز خطاب سن رہے تھے. ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مرشد کریم کو صحت کاملہ کے ساتھ طویل العمر عطا فرمائے, تاکہ بنی نوع انسان عرفان نفس اور عرفان الہی بہن بھائیوں, اس کو آپ گھر میں اپنے بڑے بچوں کو بٹھا کر اس کو کم از کم 3 دن یا 1 ہفتہ دوہرا دیں, پر ذہن میں اضافہ ہوگا, وہ اس کے بارے میں سوالات کریں گے تو آپ انہیں یہ نہیں ہے کچھ نہیں ہے, اس کا کچھ بھی آپ جواب دیں اچھا ضرور, اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی عطا فرمائے. آمین. صلی اللہ علیہ وسلم.
प्रोग्राम दिया है। गाड़ी से निकल जाए ना, फिर मैं बोलता हूँ कि आप बैठ जाए। हाँ, क्योंकि गाड़ी के जाने पर गाड़ी अभी तक यहीं से जाए, वहाँ से जा रही है क्या गाड़ी? वहाँ से जाए, देखो निकल गई नहीं निकली। ये देखें ना आप, स्क्रीन देखें आप। माइक खोल दे भाई। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला आपको खुश रखे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर बिलखुसूस नमाज रोज़ा इसकी बहुत पाबंदी करें, इसलिए इसमें इतना ज़्यादा वक्त भी नहीं लगता। ये दुनिया जो इस वक्त हमारी है वहाँ ये नहीं होगी, नहीं होगी, नहीं होगी। वहाँ आदमी सारे नए होंगे और अगर हमने नेकी नहीं की तो हो सकता है कि फरिश्ते हमसे बात भी ना करें। यहाँ की जिंदगी ज्यादा से ज्यादा 60 साल है और वहाँ की जिंदगी 200,000 साल भी हो सकती है। हाबील काबील का किस्सा आप याद करें। आदम के दो बेटे थे, एक भाई ने दूसरे भाई को कत्ल कर दिया था। एक भाई जन्नत में, छोटा भाई, बड़ा भाई जो है दोजख में, एक भाई जन्नत में। पता नहीं लाखों साल हो गए, हजारों साल हो गए। तो ये जिंदगी यहाँ की 60-70 साल से ज्यादा की नहीं है। तो इस जिंदगी के लिए वहां की लाखों साल की जिंदगी खराब ना करो। अल्लाह को याद करो, अल्लाह को देखो, आंख बंद करके बैठ जाओ कि लम्हे में देखना चाहती हूँ, लम्हे में देख। आप देख चुकी हैं उधर में और अल्लाह को सजदा भी कर सकती हूँ। ऐसा नहीं है ये जो लोग कहते हैं अल्लाह कोई नहीं देख सकता। और एक मिसाल भी देते हैं, हजरत मूसा नहीं देख सके तो हम क्या देखेंगे? भाई हजरत मूसा देख के बेहोश हो गए, उसके बाद तो मुसलसल देखते रहे। कोई दूर देखेगा, एक आपने यहाँ कुमकमक जलाया बहुत पावर का, तो आप जब यूं देखेंगे आंखों के सामने अंधेरा हो जाएगा, होगा नहीं होगा, लेकिन थोड़ी देर में यूं करेंगे। तो ये कहना है कि हजरत मूसा अल्लाह को नहीं देख सके, पूरी किताब नाजिल हुई तो रात भाई। और सब की बात ये, वो जूते पहने हुए थे तो अल्लाह ने फरमाया क्या है नालैन को, फखला नालै, जूते उतार दे, इन्नका बिलवादिल मुकद्दस तुआ, अब तुम पाक जगह हो, मुकद्दस उसमें हो। फिर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज में तशरीफ ले गए, अल्लाह ताला फरमाते हैं मैं झुका और करीब आया, फिर झुका और करीब आया, फिर झुका और करीब आया, और दो कमानों का फासला रह गया या इससे भी कम। अकरब का मतलब भी कोई फासला नहीं था, तीन भी साथ है, क्या नानु अकरबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद, मैं इतना करीब हो गया, इतना करीब हो गया कि मेरा दिल आपके साथ मिल गया। अल्लाह कह रहे हैं फौहा, फिर मैंने आपसे बात की, इला अब्द ही मा औहा, अपने बंदे से राजो न्यास की जो बातें की वो मैंने की। माँ कब फुआ दो मा रहा
दिल ने जो देखा झूठ नहीं देखा, आंख का देखना मशकूक है। आंख दूर भी देखती करीब भी देखती, सो जाओ तो आंख ख्वाब भी देखती। कुछ भी ना करो, किसी बच्चों को याद करो, रिश्तेदार को याद करो, दिमाग में बच्चे की तस्वीर बनती, आंख देखती। लेकिन ये आंख अलग है, अल्लाह की आंख अलग है। आंख वो आंख दिल है, दिल देखता है, दिल में भी आंख है, इसलिए अल्लाह दिल में बसता है। मैंने अपने बंदे से जो चाहा बातें की, यानी राजो ने आज किया। माँ कजबुल फवादो मारा, दिल ने देखा झूठ नहीं देखा। तो जब अल्लाह को हुजूर ने देखा और हमने, जब अल्लाह ने फरमाया अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ, जो अल्लाह के बंदे थे उन्होंने अल्लाह को देखा। कालू भला, जी हाँ हमने आपको देख लिया, हमारे रब है। जिन लोगों ने नहीं देखा बस वो जाने, वो दूसरी कौम है भाई। काफिर भी हैं, फासिक भी हैं, फाजिर भी हैं, डेरिये भी हैं, सब खुश है ना। लेकिन एक बहुत बड़ी आबादी ऐसी है जिसने अल्लाह को देखकर अल्लाह को इकरार किया और सारे के सारे सजदे में चले गए। हमने अल्लाह को देखा है, हम देख सकते हैं। सैनुमा नहीं देखा, उसे पकड़ के ले जाओ, सैनुमा देख लेगा। अगर किसी ने चांद नहीं देखा तो उसको आसमान में दिखाओ, देखो देखो वो देख लेगा। तो कोशिश और जद्दोजहद की जरूरत है, ठीक है। मार सल्ला का इल्ला रहमतल आलमीन, हुजूर पाक को अल्लाह कहते मैंने इनको आलमीन के लिए रहमत बनाकर भेजा। दरूद शरीफ पढ़ो, अल्लाह भी दरूद पढ़ता है, फरिश्ते भी दरूद पढ़ते हैं। इन्नल्लाह व मलाइकतहु, पस तहकीक अल्लाह उसके फरिश्ते, युसल्लूना, दरूद भेजते हैं, अलन नबी अपने नबी पर। या अय्युहल्लज़ीना, ऐ वो लोग जो ईमान लिया है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू, दरूद भेजो हुजूर पर, वो सल्लिमू तस्लीमा, और अदब व एहतराम से उनके सामने झुक जाओ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।